हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल जेन्युइन कार वर्कशॉप में मुबारक। अ, जैसा कि आप ज़्यादातर लोग जानते हैं कि मेरे पास सेंट्रो जिंग है और 4-5 दिन पहले उसमें कुछ प्रॉब्लम हुई थी। उसमें से कुछ डग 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 इस टाइप से कुछ आवाज़ आ रही थी, जैसे कि अगर उसको मैकेनिकल वे में समझा जाए तो ऐसा लग रहा था जैसे कि क्रैंक के आसपास जो पुली चलती हैं वहाँ से कुछ लूज़ हो गया है, ऐसे डग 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 इस टाइप से आवाज़ आ रही थी। तो मैंने बारी बारी बेल्टें हटा के चेक किया है और आप देखेंगे कि मुझे जो है मेन पुली, जो कि पॉसिबल नहीं होता है, लेकिन मुझे मेन पुली लूज़ मिली है, यानी उसका बोल्ट लूज़ मिला है। पहले मैंने एसी कंप्रेसर और जो आपका पावर स्टीयरिंग का जो पंप होता है उसकी बेल्ट हटाई है, फिर मैंने ऑल्टरनेटर और वाटर बॉडी की बेल्ट हटाई है, तब भी मुझे वो आवाज़ मिली है। और मैंने वो आवाज़ माइक वहाँ ले जाके सुनवाने की कोशिश करी है, तो वो डग, आप थोड़ा गौर से सुनिएगा क्योंकि आसपास का जो साउंड आ रहा है वो ज़्यादा है, तो वो डग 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 इस टाइप से आवाज़ सुनाई दी है। तो जो छोटी छोटी 2 क्लिपिंग्स मैंने, तो आप लोग देखें कि यहाँ से अगर सुनना चाहूँ तो बड़ी क्लियर आ रही है मुझे ये आवाज़, मैं आपको सुनवाता हूँ। नॉर्मल स्टार्ट होते ही डग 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 की आवाज़ बढ़ने लगी और देखिए हमें ये क्या मिला। हमें मिला है कि अगर आप देख पा रहे होंगे गौर से, 1 मिनट रुकिए, मैं थोड़ा स्टेबल करता हूँ। 1 मिनट, मैं इसको स्टैंड लगा के और ये देखिए दिख पा रहे हैं, ये देखिए ये प्ले है। और देखिए सबसे बड़ी कमी क्या निकली, ये देखें, ये बोल्ट, ये देख रहे हैं बोल्ट, ये बोल्ट हमें, ये देखें, देख पा रहे हैं, ये मिला है, बताइए। और ये अगर हमारी गाड़ी बीच रास्ते में कहीं प्रॉब्लम करती, हम कहीं दूर जा रहे होते तब ये प्रॉब्लम करती, तो हमारे सामने कितनी बड़ी प्रॉब्लम खड़ी हो जाती है। ये देखें, आप देख पा रहे हैं ये कितना बनाई है। पहली क्लिपिंग में वो बेल्टें हटाई गई हैं, दोनों बेल्टें हटाई हैं, एक में जिसमें कि आपका ऑल्टरनेटर और वाटर पंप वाली बेल्ट, और एक एसी कंप्रेसर और आपका हाइड्रोलिक पंप वाली बेल्ट, दोनों बेल्टें हटाई हैं। उसके बावजूद भी वो आवाज़ आई है और वो आवाज़ मैंने सुनाने की कोशिश करी है, वो आप सुनिएगा ध्यान से। और फिर फाइनली जो हमें मिला है, पुली भी थोड़ा सा जैसे हल्का सा हाथ लगाया तो प्ले थी उसके अंदर, लूज़ थी, और फिर बोल्ट जब मैंने छुआ है तो बोल्ट प्रॉपर लूज़ निकला है। बाकी मैंने वो टाइट कर दिया है, टाइट करके और बेल्टें चढ़ा दी, ओके हो गया। लेकिन आप मतलब एक सोचने की बात है कि ये मेन पुली का बोल्ट लूज़ हो जाना कोई छोटी बात नहीं है, इससे बहुत बड़ा नुकसान भी हो सकता है। बहरहाल प्रॉब्लम थी, सुनाई दी मुझे चलाने में गाड़ी को, और मुझे वो प्रॉब्लम मिली, मैंने वो बोल्ट बेल्टें हटाई, चेक करा, बोल्ट वो टाइट कर दिया और मेरी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। लेकिन मैं आपको सभी लोगों से यही रिक्वेस्ट करता हूँ कि जब भी आप लोग गाड़ी चलाएं, अगर कोई भी एबनॉर्मल साउंड गाड़ी में से आ रहा है तो उसे ज़रूर मैकेनिक को दिखाएं, ज़रूर मैकेनिक को कंसल्ट करें। कोई भी मैकेनिक हो, आराम से उस फॉल्ट को पकड़ेंगे वो और उसको सॉर्ट आउट करेंगे। तो ये छोटा सा वीडियो है, प्लीज़ लाइक एंड शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू वेरी मच। ओके।